सैमसंग J7 मोबाइल है, इसको ओपन करेंगे और इसका चार्जिंग सॉकेट ख़राब है वो चेंज करेंगे। तो ओपन करने के लिए पहले ये मैंने पहले से स्क्रू खोल लिए हैं, ये देखिए ये सारे स्क्रू खोल लिए मैंने। J7 मोबाइल है सैमसंग का। इसको ओपन करेंगे अब। इसको अपने जैसे तसले से खोलें, वरना बहुत रिक्स है इसमें। इसलिए खोलिए। अब इसका ये चार्जिंग सॉकेट इसको चेंज करेंगे हम। देखिए बिल्कुल सेफ है।